देखिए कुछ भी हो सकता भाई तो ज्योतिष नहीं लेकिन आम लोग मतदान दिए हैं आम लोग की मतदान के मद्देनजर सारे हिंदुस्तान में मोदी जी और मोदी के सरकार के लिए आज एक बड़ा चुनौती पैदा हो चुके हैं और हिंदुस्तान के आम लोग मोदी जी को सत्ता से बाहर करने के लिए चुनाव में मतदान किए हैं टीवी वालों ने गोदी मीडिया वालों ने जितने भी झूठ की पुलिंदा आम लोगों के सामने पेश करे वो उनका अपना मर्जी है लेकिन हिंदुस्तान के आम लोगों की राय दूसरा बयान देते हैं वो बयान ये है कि इस बार मोदी सत्ता से बाहर और इसमें हम लोग कायम है ये सारे मनस्तात्विक मनोवैज्ञानिक दबाव डाला जा रहे हैं हमारे काउंटिंग एजेंट पे तो जब काउंटिंग एजेंट हम जाएंगे वहां गिनती करने के लिए उनको पहले से ही उनके ऊपर दबाव बनाए जाते हैं उनकी सोच में ये डाला जाते हैं कि तुम तो हार गए हो और गिनती करने में क्या फायदा इसको कहता है कि मनोवैज्ञानिक दबाव एक मनोवैज्ञानिक जंग छेड़ा है छेला। तो हमारे हमारे तो सारे हमने हिदायत दी है कि अंतिम गिनती तक और अंतिम सिग्नेचर तक आप डटे रहिए और हर कोई अगर हथकंडा करने की कोई कोशिश करे तो उनको आप रोकिए। नियम और कानूनों के आधार जिस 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 नियमों के पालन करना जरूरी है ये सारे चीज तो हम हमारे काउंटिंग हम लोग सारे कुछ दे चुके हैं जो समस्या होना जो सीपीआई इंटरफेयर ना कर

মানুষ এটা জানে আজকে তার যদি পুষ ফেরে যদি তার সব উদয় হয় তাহলে তিনি ইন্ডিয়া গেটে আসবেন সেটা তার ইচ্ছা বাকি কাকে নেবে না নেবে কার ইন্টারভেয়ার করা হবে কি হবে না সেটা সর্বভারতীয় কংগ্রেসের ঠিক করবে আমি পশ্চিমবঙ্গে কংগ্রেস দলের পক্ষ থেকে মামের সঙ্গে জোট করে একসঙ্গে লড়াই করেছি মমতা এবং বিজেপি উভয়কে হারাতে এই কথা বলতেন আমার কোনো বিধা নেই এবং আমি যা করেছি সঠিক কাজ করেছি